एक जंगल में एक मेहनती हाथी रहता था। वह रोज कड़ी मेहनत करता, जमीन साफ करता, गड्ढा खोदता और उसमें एक आम का पौधा लगाता। हाथी रोज नदी से पानी लाकर उस पौधे को सींचता था। धीरे धीरे पौधा बड़ा होने लगा और हरा भरा दिखने लगा। लेकिन एक दिन वहाँ एक लोमड़ी आई। लोमड़ी ने जलन में आकर आम के पौधे को जड़ से उखाड़ दिया। यह देखकर हाथी फूट फूट कर रोने लगा। उसने तुरंत जंगल के रक्षक को बुलाया और सारी सच्चाई बता दी। रक्षक ने पूरी बात समझी और लोमड़ी को पकड़कर अपने साथ ले गया। अब बताओ, इतनी मेहनत करने वाले हाथी के लिए